जिन्दगी की सबसे बड़ी उपलब्धी कभी न गिरने में नहीं, बलकि गिरकर उठने में होती है। जीवन से जुड़े ऐसे ही फाइव अनमोल विचार जानने के लिए पढ़ें। सफलता के मंत्र दुनिया में उतार चड़ाव और संगर्श से भरे इस जीवन में सफलता का सपना हर कोई देखता है। और अपने इसी सपने को साकार करने के लिए हर आदमी खूब मेहनत और प्रयास भी करता है। लेकिन ये सफलता हर किसी के हिस्से में आसानी से नहीं आती है। कई बार लोगों के द्वारा कठिन मेहनत करने के बाद भी उन्हें उनकी परिश्रम का फल नहीं मिलता है। लेकिन जीवन में मिली कोई भी सफलता या असफलता आखिरी नहीं होती है। यदि आप चाहते हैं कि आप कभी असफलना हूँ, तो आपको दूसरों की सफलता से जुड़े मंत्र को जानने के साथ उनकी हार के कारण को भी जानने का प्रयास करना चाहिए। जीवन में कई बार ऐसा समय आता है जब आपको चीजें मुश्किल भरी लगने लगती हैं। कई लोग ऐसी स्थिती में घबरा कर अपना लक्ष ही बदल देते हैं, तो वहीं कुछ लोग एक अलग रास्ते पर चलते हुए अपने लक्ष को हासिल करने की कोशिश करते हैं। यदि आप जीवन में किसी एक खास चीज को न हासिल कर पाएं, तो इसका मदलब नहीं कि आप जीवन में कुछ और नहीं प्राप्त कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति के भीतर किसी न किसी चीज को पाने की क्षमता और गुण जरूर होता है। आईए, जीवन में सफलता दिलाने वाले फाइव मंत्र जानते हैं, इन बातों का रखें। खास ध्यान वन जीवन में कभी भी किसी चीज को लेकर अभिमान नहीं करना चाहिए। क्योंकि पत्थर जब पानी में गिरता है, तो अपने वजन के चलते ही उसमें डूप जाता है। टू जिन्दगी अध्यापक से ज्यादा सख्त होती है, क्योंकि अध्यापक आपको सबक सिखाने के बाद आपकी परिक्षा लेते हैं, लेकिन जिन्दगी परिक्षा लेकर आपको सबक सिखाती है। 3. जिस तरह हवा कभी एक ही दिशा में नहीं बहती और समय समय पर बदलती रहती है। कुछ ऐसे ही आपकी किसमत भी है जो समय समय पर बदलती रहती है। इसलिए जीवन में आने वाले किसी भी दुख नाकाम्याबी से कभी निराश न हो। फोर मनुष्य के जीवन में कभी भी समस्या आएं या फिर कहें चुनौतियां कभी भी यूँ ही नहीं आया करती हैं इनके आने में एक संदेश छिपा होता है कि आने वाले समय में आपको जीवन में बड़ा बदलाव लाना है फाइव यदि आप चाहते हैं कि आपको अपनी मेहनत का पूरा फल समय पर मिले तो आपको उसके करने का तरीफा या फिर कहें खुद के जीवन में बदलाव लाना होगा खुद को भीड का हिस्सा बनी से रोपना होगा क्योंकि भीड में जाने वाले व्यक्ति की पहचान कहीं गुम्राइब